بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نبرى قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى روحه ونفسه وصهره وبسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائه أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام إن مثل آل محمد كمثلة النجوم إذا غابت نجم ظهر نجم صلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد نهج البلاغة كي اقتباسات آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں شروع میں اور جناب امیر نے مختلف انداز سے تعارف کروایا ہے بہت سے سوالات شبہات نوجوانوں کے بھی ذہن میں ہوتے ہیں میں نے دن میں بھی کہیں کسی گھر پہ دلیلیں پیش کیں توحید کے اوپر بھی میں نے ابھی جو خطبے کا اقتباس استعمال کیا ہے کوشش کروں گا اسی کے متعلق آپ کی خدمت میں پیش کروں متعلق اس خطبے میں مولا فرماتے ہیں اہل بیت کی عظمت کیا ہے آل محمد کا مقام کیا ہے کون تعارف کروا رہے ہیں جناب امیر علیہ السلام تعارف کروا رہے ہیں آل محمد کا تو آج مجھے آل محمد سے متعلق پیش کرنا ہے کتاب التوحید شیخ صدوق کی اہل سنت کی بھی کتاب ہے کتاب التوحید کے نام سے ہماری بھی کتاب ہے ان کی کتاب 700 سال پہلے لکھی گئی ہے ہماری 1000 سال سے بھی پہلے لکھی گئی ہے اور کتاب توحید ان کے ہاں بھی خطبے ہیں سرور کائنات کے ہمارے ہاں 14 معصومین کے خطبوں اور احادیث کو جمع کیا گیا ہے کتاب توحید کے نشر صدوق سے اور پورا اس کا ترجمہ انگریزی میں نہیں کیا The Book of Divine Unity کے نام سے The Book of Divine Unity ایک برطانیہ کے انگریز ہے کرس مورٹیمر کے نام سے تو وہ کہتا کہ جب وہ مسلمان ہو گیا شیعہ ہو گیا مجلسوں میں آتا تھا مجلسوں میں آتا تھا تو کہا کہ بھائی اردو میں مجلس یا فارسی عربی میں کسی اور زبان میں مجلس ہو رہی ہوتی تھی پوچھتا تھا کیا ہو رہا کبھی فضائل اہل بیت ہو رہے ہیں کہتا میں انگریزی میں خود سن رہا ہوتا تھا تو سنتا تھا بھائی فضائل اہل بیت ہو رہے ہیں ذہن میں ہمیشہ سوال آتا تھا یہ شیعہ مجالس میں اہل بیت کے فضائل کچھ زیادہ نہیں ہوتے سن رہے ہیں تو وہ انگریز کہتا ہے کہ میں جب شیعہ ہوا تو میں نے سوچا کہ شیعہ مجالس میں اہل بیت کے فضائل کچھ زیادہ ہی ہوتے یہاں تک کہ میں کہنے لگا کہ عربی سیکھنے کے لیے شام گیا اس زمانے میں بھی شام کے حالات خراب 10-12 سال 13-14 سال پہلے شہر میں کہتا میں شام چلا گیا شام جا کے میں عربی سیکھنے لگا کہ مجھے عربی آ جائے تاکہ میں خود قرآن اور احادیث جب پڑھوں تو مجھے سمجھ میں آئے تو کہتا جب میں نے عربی سیکھنا شروع کی تو کسی نے مجھے کتاب التوحید دی کبھی یہ کتاب ہے اہل بیت کے خطبے توحید سے متعلق کہتا میں نے پڑھنا شروع کیا اس کتاب کو تو مجھے احساس ہوا کہ شیعہ اہل بیت کے فضائل کم پڑھتے جب تک اس کتاب کو نہیں پڑھاتا تو سمجھتا تھا کہ فضائل زیادہ پڑھے جاتے ہیں جب اس کتاب کو پڑھا تو کہا کہ نہیں شیعہ کم پڑھتے ہیں فضائل اہل بیت تو اس سے لوگوں نے پوچھا بھائی کیوں کہا کہ جن اہل بیت نے 1400 سال پہلے ایسے خطبے دیے ہیں توحید پہ اگر
अगर किसी से कहा जाए कि बैठ के लिख दो, 5 साल तुम्हें मुद्दत दी जाती है, PhD भी मिलेगी, वजीफा भी मिलेगा, तहकीक भी करो, सिर्फ ऐसा एक खुतबा लिख दो जैसा अहले बैत ने अदा किया, तो वो कहता है, वो क्रिस मोर्टिमर कहता है कि कोई सोच के ऐसा खुतबा लिख नहीं सकता जैसा अहले बैत ने फिल बदी अदा किया, नेचुरली जैसा अदा किया वैसा कोई सुनना चाह रहे नागा में किसी ने सवाल किया कि अगर एक ज्यादा खुदा हो तो एक खुदा पे दलील क्या है, मौला की दलील सुनिए, देखिए आले मोहम्मद का मकाम क्या है, अजमत क्या है। तो मौला ने फरमाया कि अगर अल्लाह के अलावा कोई और भी खुदा होता अल्लाह अजब का रसूल तो उसके भी रसूल तुम्हारे पास आते, तो बहुत बड़ी दलील मौला की। मैं जितना इसमें सोचता हूँ उतना ज्यादा गहराई के अंदर उतरता जाता हूँ। मौला फरमाते हैं अगर अल्लाह के अलावा कोई और खुदा होता तो उसके भी रसूल, इफ देयर वाज अ गॉड अदर देन अल्लाह सुभान व तआला देन ही वुड हैव आल्सो सेंट हिज मैसेंजर्स, वो भी अपने रसूलों को भेजता। वो कहता भाई यही अपने आप को मनवाया जा रहा, मैं भी मनवाऊ। ये सारे अंबिया का एक ही जुमला कहना ला इलाहा इल्लल्लाह, ये सारे अंबिया का एक ही बात दोहराना, सारे अंबिया का एक ही बात कहना ला इलाहा इल्लल्लाह, दलील है कि बस खुदा एक है। तवज्जो नहीं, मैं बात पहुंचाने पर बहुत से जो पहुंच गए वो पहुंच गए, जो नहीं पहुंचे जरा साथ दीजिएगा मेरा। ये हम सब बैठे हैं, बच्चा कहीं बाहर से आया और आके कभी बाहर सड़क के ऊपर आग लग गई तो कुछ कहेंगे कि बच्चा है, बच्चे की बात को क्या सुनना, कुछ कहेंगे नहीं बच्चा है क्या, बात तो अहम है, जा जाके देखो। तवज्जो है, अभी लोग बहस ही कर रहे हो कि नहीं सुनना चाहिए बच्चे की बात को, नहीं सुनना चाहिए, इतने में छोटा एक और बच्चा आ जाए और बच्चा कभी बाहर आग लगी है। अब बहुत से फराज जो अब तक कह रहे थे बच्चा है, उनमें से भी कुछ कहने लगे कि भाई एक और बच्चा आ गया, देखो तो सही कुछ होना। अभी बहस ही हो रही है कि बच्चों की बातों में कहां आ रहे हो, तीसरा बच्चा आ जाए, चौथा, 5, 10, 15, 12, 14, 20 बच्चे आ गए और हर बच्चा एक ही बात कह रहा बाहर आग लग गई है, तो अब सबके सब कहेंगे 15-20 बच्चे आ गए, जाके देखो तो सही कुछ होना गया हो, तवज्जो है या नहीं। सबके सब अफराद कहेंगे छोटे छोटे बच्चे आ रहे हैं कि भाई जाके देखो तो सही कुछ होना रहा हो। मौला फरमाते हैं बच्चे नहीं, 1,24,000 अंबिया। मौला फरमाते हैं 1,24,000 अंबिया, बच्चे भी नहीं बड़े भी नहीं, नबी मुरसलीन एक ही बात दोहरा रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तो कुछ ना कुछ तो है ना, ये सब एक ही बात दोहरा रहे हैं। अच्छा लोगों ने उन्हें मार मार के जान से मार दिया, फिर भी बात मरते मरते भी कह रहे ला इलाहा इल्लल्लाह। मौला फरमाते हैं कि अगर अल्लाह के अलावा कोई और रसूल होता तो उसके भी मुरसलीन, अगर और कोई अल्लाह होता तो उसके भी मुरसलीन आते, रसूल आते, ये सबका एक ही बात दोहराना दलील है, दलील है कि सिर्फ एक ही खुदा। और सबका ये कहते रहना मेरे बाद एक नबी आने वाला है, एक आखिरी नबी होगा, नाम मोहम्मद होगा, रसूल खुदा से मुतालिक जनाब आदम से लेके जनाब ईसा तक सारे अंबिया का इस बात को दोहराना, सारी की सारी किताबें में उठा के देखे बशारत मिल जाएगी, एक आखिरी नबी आने वाला, एक आखिरी रसूल आने वाला। जनाब अमीर जब कह रहे थे सरूनी सरूनी कबला दफ्तरूनी, तो वहां पे एक आदमी ने सवाल किया कि या अली ये कुरान के अंदर फसल सल हूं, अल्लाह कह रहा है कुरान रसूल खुदा से पूछिए इन सब से, सवाल कीजिए सारे अंबिया से, इन्हें रिसालत कैसे मिली, नबुवत कैसे मिली, का सारे अंबिया एक वक्त में मौजूद थे नहीं, ये आयत कुरान की, अगर पैगंबर ने नहीं पूछा तो अल्लाह हुक्म दे रहा है सल हूं पूछिए, अगर नहीं पूछा तो माजल्ला अल्लाह के हुक्म की ना फरमानी, और पूछा तो कैसे पूछा, सारे एक जगह छे नहीं। अब सारा मजमा परेशान के भी वाकई इसने तो मुश्किल सवाल किया, अब तक तो नामाकुल से सवाल हो रहे थे, तो जनाब अमीर ने एक मरतबा देखा उसे और कहा कि ये सवाल जमीन का नहीं है, ये मेराज का सवाल है। जब सारे अंबिया चौथे आसमान पे खत्मी मर्तबत के इस्तकबाल के लिए दो सफे बांध के खड़े थे, सबसे आगे जनाब इब्राहिम थे, तो एक मर्तबा सब इस्तकबाल कर रहे थे रसूल खुदा को सलाम कर रहे थे, लड़का रुक जाए मेरे हबीब, जरा इन सबसे सवाल कीजिए इन्हें नबुव्वत कैसे मिली, तो कहा कि देख कुरान में तो सवाल आया, मैं जवाब बताता हूं, अंबिया ने जवाब क्या दिया, भाई जवाब वो बता सकता है जो वहां हो। मैंने कहा आले मोहम्मद की अजमत को पेश करूंगा,
और तमाम के तमाम कुरान से दलीलों को पेश करूंगा। तो मौलाना ने कहा कि ये कुरान की आयत है। अब मैं तुझे जवाब बताता हूँ। सारे अंबिया दो सफे बांधे खड़े थे, सबसे आगे जनाब इब्राहिम, जनाब ईसा, सारे अंबिया मौजूद थे। जनाब सरवर कायनात जैसे ही आए तो कहा कि मेरे हबीब सबसे पूछिए कि इन्हें नबुव्वत कैसे मिली। कहा कि वहां पे सवाल है कि अल्लाह ने कहा सल हूं पूछिए, मैं बताता हूँ जवाब क्या दिया। कहा सारे अंबिया ने कहा कि या रसूल अल्लाह, हमने जब अल्लाह की वहदानियत का इकरार किया, आपकी रिसालत का इकरार किया और अली की विलायत का इकरार, उस वक्त हमें नबुव्वत अता हो गई। नबुव्वत भी अता हुई है अल्लाह ने ग्रामी मां, कितनी बारीकियां मौला बयान फरमा रहे हैं। हम आले मोहम्मद हैं, ला युखासुना बिना अहद, कोई भी उम्मत के अंदर किसी का हमारे से मुकायसा नहीं, मुकाबला नहीं। सुनना चाहेंगे ना आज? तो मौला फरमाते हैं कि इन मतलब आले मोहम्मद, बेशक के आले मोहम्मद की मिसाल इस उम्मत के अंदर सितारों की है। अगर एक सितारा गुरूब होता तो उसकी जगह दूसरा उससे बड़ा सितारा आता। हम आले मोहम्मद से किसी का कोई मुकाबला नहीं है, हम सब के सब सितारे हैं। अज़ान ग्रामी, इस्लाम के अंदर चोरी की इजाजत नहीं है। दो चार अफराद, इस्लाम में चोरी की इजाजत नहीं है, हत्ता लकब भी चुराने की इजाजत नहीं है। अब हबीब खुदा ने जनाबे अमीर यहां पे फरमा रहे कि किसी भी अलकाब को जब अहले बैत अलैहिस्सलाम को बता रहे थे तो कहा हमारी मिसाल सितारों की मानंद है। क्यों? क्योंकि सितारे जो हैं वो हिदायत का सबब बनते हैं। समंदरों में जब लोग सफर करते थे तो सितारों से हिदायत लेते थे। तो बहुत से अहदीस को चुराने के बाद पेश किया गया है। अब एक और हदीस भी है कि अस्हाबिकन नुजूम, के बहुत से हमारे भाइयों ने, मुसलमानों ने लिख दिया कि अस्हाबिकन नुजूम बे अय्यिहिम इहतदैतुम हदैतुम, के पैगंबर ने फरमाया था मेरे सहाबा की मिसाल जो है वो सितारों की मानंद है, जिसकी भी इख्तदा कर लोगे हिदायत पा जाओगे। भाई मुझे जाना है मिसाल के तौर पे पानी के जहाज के अंदर, यही साउथ अफ्रीका से केप टाउन से बैठने के बाद जाना है पाकिस्तान की तरफ। मेरा जो सितारा मैं जिसको देख रहा हूँ वो जा रहा है वेस्ट की तरफ, मुझे जाना है ईस्ट। तो ये कैसे मुमकिन है कि किसी भी सितारे को देख लो हिदायत पा जाओगे? अल्फाज बता रहे हैं, पैगंबर ने नहीं कहे। घरने वाले जब आले मोहम्मद के मुकाबले में कोई हदीस घड़ते हैं तो खुद भी अकल मारी जाती है और जो उन्हें मान ले उनकी भी वहां पे बिल्कुल ईमान भी खत्म हो जाता है। तवज्जो से सुनेंगे अदारे गिरामी। अच्छा फिर एक और हमें बहुत बड़ा मसला नजर आ रहा है, भाई सहाबा आपस में लड़ते नजर आ रहे हैं, एक कातिल है दूसरा मकतूल है और दोनों सहाबी हैं। मैं कातिल को रजी अल्लाह मानू या मकतूल को रजी अल्लाह मानू? पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे? घबरा तो नहीं रहे? जितना मर्जी घबरा दे रहे, मेरी छोटी मर्जी सो गई ज्यादा मैदान इस बाकी नहीं। चोरी कर ली है उसका हाथ काटने वाला भी सहाबी है, जिसका हाथ काट रहा है वो भी सहाबी है। पता नहीं बात पहुंच रही नहीं पहुंच रही। जो हद जारी कर रहा है वो भी सहाबी है, जिसपे हद जारी की जा रही है वो भी सहाबी है। तो इदाने गिरामी ये पैगंबर इस्लाम नहीं फरमा सकते कि भाई जितने भी मेरे सहाबा वो सारे के सारे सितारों की मानंद है, जिसकी भी इख्तदा करोगे सब के सब हिदायत पा जाओगे। तवज्जो मेरे साथ रखिएगा। हबीब खुदा से बात नहीं कह सकते कि जहां टकराओ जहां किरदार में टकराओ। आयत पेश कर रहा हूँ, कुरान से जवाब पेश कर रहा हूँ कि किसी की भी तुम इख्तदा कर लो कि हिदायत पा दोगे। पैगंबर ऐसी बात नहीं कह सकते, कुरान की आयत है, तीसरा पारा है बिल्कुल इब्तिदा। तिलकर रुसुलो फतल्ला बाहुम अला बाद, ये जो हमने रसूल भेजे हैं ना उनमें से कुछ को कुछ पे फजीलत दी है, सब बराबर नहीं है। चलेंगे मेरे साथ? अल्लाह
ये 33वां सूरा है, 33वीं आयत है। बहुत से अफराद सिर्फ तीन को देख रहे होते हैं। तो मैं ये बताने की कोशिश करूँ कि 33, 33, 33 तीन जिन्हें हिसाब आता था, ये तीन चार दफा आया है, 12 बन जाता। पता नहीं लोग पहुंच रहे हैं नहीं पहुंच रहे। तो यहाँ 12 का अदद पूरा मुकम्मल सुनेंगे ना इस मौजू को। जनाब अमीन की तशरीह को पेश कर रहा हूँ कि उनके अल्फाज की तशरीह हो जाए। जनाब ये भी फरमाते हैं आले मोहम्मद, अब यहाँ पे लफ्ज आया अहले बैत, तो अब यहाँ इन्नमा युरीदुल्लाह, अल्लाह का बस ये इरादा है कि अहले बैत आपसे रिस्क दूर रखे, जैसे कि और आपको पाको पाकीज़ा रखे, जैसे कि पाको पाकीज़ा रखने का हक है। अब यहाँ एक पूरी बहस की गई है आले मोहम्मद या अहले बैत। फखरुद्दीन राजी ने लिखा है कि भाई 7 अकवाल हैं आले मोहम्मद से मुताल्लिक। कितने? 7। मैं सारे नहीं बताऊंगा ताकि कन्फ्यूजन ना फैले ज्यादा। तो वो कहते हैं आले मोहम्मद, एक कौल ये है कि अली फातिमा हसन हुसैन मुराद है इस आयत के अंदर, एक कौल ये है कि अजवाज मुराद है, एक कौल है कि दोनों है, एक कौल है कि सारी उम्मत ही आले मोहम्मद है, सारी उम्मत ही, वो कहते हैं पूरी उम्मत ही आले मोहम्मद। उन्हें किसी ने बताया नहीं, ये अरबी का आल है, इंग्लिश का ऑल नहीं है। बात पहुंच रही है? मुझे नहीं पता कितना मजा है मेरे साथ। बात पहुंच गई है? अगर उन्होंने को बता देता कि ये अरबी वाला आले मोहम्मद है, ऑल पूरी उम्मत नहीं है ये, तो वो कहते हैं पूरी उम्मीद, ये भी कॉल है इदारे ग्रामीण, ये सब कुछ लोगों ने पेश किया। मुझे आज सिर्फ कुरान से दलीलें पेश करनी है कि आले मोहम्मद कौन, अगर सुनना चाहें अहले बैत से मुताल्लिक है। बहरहाल हदीस भी मौजूद है, खुद सही मुस्लिम के अंदर है कि सरवर कायनात ने काले रंग की चादर उठाई, काले रंग की, हबीब खुदा ने काले रंग की चादर उठाई, तवज्जो, और कहा अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहले बैत, परवरदिगार ये है मेरे अहले बैत। सरवर कायनात ने अपने काले रंग की चादर उड़ाई जब जनाब अमीर जनाब सैयदना इमाम हसन हुसैन मौजूद थे सरवर कायनात के साथ। तो शिया सुन्नी इसे हदीस के साथ कहा जाता है, अलबत्ता हदीस के साथ भाइयों के सिर्फ ये हदीस का ये हिस्सा कि अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहले बैत व खासती व हमते लहमहुम लहमी बदबहुम दमी, वह इतना हिस्सा हदीस के साथ कहलाता है। हमारे यहाँ पूरी मुफस्सिल है जनाब सैयदना से, तवज्जो है, मुझे नहीं मालूम सुनना चाह रहे हैं नहीं सुनना चाह रहे। तो भाइयों के यहाँ ये है कि भाई पैगंबर सलाम ने चादर उड़ाई काले रंग की, इन्हीं हस्तियों को जब 5 गड्ढे चादर में थे तो हाथों को बुलंद किया चादर उड़ाने के बाद, अल्लाहुम्मा इन्ना हा औलाए अहले बैत, परवरदिगारा बस ये है मेरे अहले बैत, इन्ना हा औलाए, उलमा की मौजूदगी में तर्जुमा कर रहा हूँ, हा औलाए अहले बैत नहीं कहा, इन्ना हा औलाए, बस ये है मेरे, बस ये है और नहीं, बस ये है। मैं उस वक्त कितने मौजूद थे वहां थे, आपसे वादा जरूर महसूस होंगे, नए मतलब पेश करूंगा, यहाँ पे बहुत से नए पहलू होंगे जो आपने पहले नहीं सुने होंगे, मेरा वादा है आपसे, मेरी तहकीक को सुनिएगा जाने के बाद। तो इन्ना हाउलाए अहले बैती व खासती व हामती लहमहुम लहमी व दमहुम दमी, पैगंबर सलाम ने फरमाया परवरदिगारा ये है मेरे अहले बैत, बस ये है मेरे अहले बैत, यही मेरे खास है, यही मेरे आम है, these are the ones special for me, these are the ones general for me, azan kare bhai pehmar ki kya alfaz keh rahe, yahi khas hai yahi aam hai bhai, aur kuch nahi mere liye koi, bas yahi sab kuch hai, tawajjo ho, ka lahmuhum lahmi wa damuhum dami, inka gosht mera gosht, inka khoon mera khoon, kehna ye chahiye tha pehmar sahab ko, safla mein sikha nahi raha lekin main bata raha hu, itraz bata raha hu logon ka, kehna ye chahiye tha ke mera gosht inka gosht, mera khoon inka khoon, अब ये मैं कह रहा हूँ ना नया एक लोग पेश करूंगा भाई, पैंबर असल है ना, पैंबर नाना है, ये पैंबर के दामाद है, पैंबर की बेटी है, पैंबर के नवासे, तो कहना ये कहता मेरा गोश्त इनका गोश्त, मेरा खून इनका खून, नहीं फरमा रहे इनका गोश्त मेरा गोश्त है। मौजूआत वही है, उन्हीं में सोच सोच के नए नए पहलू निकालना, बस यही अपना अपना कमाल है। मैं नए पहलू पेश कर रहा हूं, मैं पैगंबर इस्लाम को कहना ये चाहिए था मेरा गोश इनका गोश, भैया मेरी बेटी है, मेरा नवास है, मेरा दामाद है, कहा नहीं इनका गोश मेरा गोश, इनका खून मेरा खून, इनका हाथ मेरा हाथ, इनकी हड्डियां मेरी हड्डियां, इनका गोश मेरा गोश, तवज्जो,
पे पैगंबर सलाम ये नहीं कहते कि मैं इनके भाई अजीजाने के में कहना इन्नहुम मिन्नी व अना मिन्हुम, ये मुझसे है। चले समझ में आ गया, हर बेटी बाप से होती है, हर नवासा नाना से होता है। व अना मिन्हुम, मैं इनसे हूँ। या रसूल अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। जरा जरा भी बारीकी को पेश कर रहा हूँ। पैगंबर फरमा रहे हैं, अल्लाह कह रहा है कि मैं युति रसूल फकत अता, अल्लाह जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। ये नहीं कहा जिसने अल्लाह की इताअत की उसने रसूल की इताअत की, ताकि हर आदमी कहेगा मैं अल्लाह की इताअत में हूँ, पैगंबर से मतलब ही नहीं है। पैगंबर की इताअत हो गए लंग, खबरदार मुस्तकीम ना आना, डायरेक्ट ना आना, वसीला बता रहा हूँ। मुझ तक पहुंचना है तो हबीब के जरिए आना। पैगंबर ने कहा मुझ तक पहुंचना है तो आल के जरिए। जो भी मुझ तक आना चाहता है आल के जरिए, जो आल के जरिए नहीं आएगा मुश्तक पहुंचेगा ही नहीं। एक और जुमला यहाँ पे पेश कर दूं, पैगंबर कायनात ने यही कहा ना, इन्नहुम मिन्नी व अना मिन्हुम, ये मुझसे मैं इनसे हूँ, हुसैन मुझसे मैं हुसैन से, कहा ना अल हुसैन मिन्नी व अना मिन अल हुसैन, हुसैन मुझसे है। भाई हर नवासा नाना से होता, समझ में आ गया या रसूल अल्लाह। व अना मिन अल हुसैन, मैं हुसैन से हूँ। या रसूल खुदा समझ में नहीं आया आप हुसैन से कैसे हैं, क्या करबला तक हुसैन मुझसे, करबला के बाद मैं हुसैन से, मेरी हकीकत मेरा दीन है, मेरा दीन हुसैन की वजह से। नहीं नहीं बारीकियों को पेश करने की कोशिश कर रहा हूं, अगर पहुंचे बात तो। कहा कि यहाँ पे पैगंबर सलाम काले रंग की चादर, मैं बहुत सोचा करता था बचपन में काले रंग की चादर क्यों उड़ाई, सफेद रंग की चादर उड़ा रही, अगर किसी और रंग की चादर होती नहीं तो ये काले रंग की चादर क्यों उड़ाई। सरवर कायनात ने काले रंग, शिया सुन्नी उलमा ने लिखा सही बुखारी के, सही बुखारी में, सही मुस्लिम के अंदर, सही बुखारी में नहीं, शायद सही बुखारी में भी हो, इस वक्त सही मुस्लिम का हवाला दहन में है इसलिए पेश कर रहा हूँ। कई मकामात पे सही मुस्लिम है, तिर्मिज़ी में है, मुस्नद अहमद बिन हंबल में, सबने लिखा कि भाई रसूल खुदा ने काले रंग की चादर उड़ाई और एक मर्तबा का अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहले बैती, परवरदिगारा ये है मेरे अहले बैत, काले रंग की चादर उड़ा के। तो मैंने बहुत सोचा तो मेरी निगाहों में खाना काबा है, और खाना काबा पे भी काले रंग का खिलाफ है। लेकिन ये हरम है, ये है बैत। तो अल्लाह ने क्या किया, हरम में और बैत में फर्क रखा। He wants you to differentiate between the haram and the bayt, the house. अल्लाह ने क्या किया कि हरम में और बैत के अंदर, बैत में फर्क रखूंगा। काले रंग का खिलाफ उड़ाया बैत को, और कहा हरम और है बैत और। अब रसूल खुदा ने कहा मैं भी अहले बैत का तारुफ करवा रहा हूं, हरम और है अहले बैत और। अल्लाह ने अपने बैत का तारुफ करवाया काले गिलाफ से, काले रंग का गिलाफ उड़ाया, कहा कि काली चादर से बताऊंगा ये गिलाफ काबा है, कस्वतुल काबा का, ये है बैत, हरम और है बैत और। पैगंबर सलाम ने क्या किया, कहा देखो मेरे हरम और है अहले बैत और, अहले बैत पे चादर उड़ा, तवज्जो हो। अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहले बैत वखासतिहिम हमतलहुम लहम, और वहां पे दुआ मांगी के बाद इमाम उमर साहब, और ये अल्फाज कहे। वहां एक मर्तबा सवाल किया किसने, मलाइका ने, यार रब्बे मन हूं। अच्छा उलमा कहते हैं जनाबे जिब्राइल ने सवाल किया, इस हदीस के अंदर अल्फाज है, जनाबे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सवाल किया यार रब्बे मन हूं, परवरदिगार कौन है ये, कौन पूछ रहे जनाबे जिब्राइल अलैहिस्सलाम किससे, अल्लाह सुभानहू व तआला, यार रब्बे मन हूं, परवरदिगार कौन है ये। फखरुद्दीन राजी ने लिखा, इमाम फखरुद्दीन अहले सुन्नत के सबसे बड़े मुफस्सिर माने जाते हैं, इमाम फखरुद्दीन राजी, वो कहते हैं 60,000 मर्तबा जनाबे जिब्राइल नाजिल हुए पैगंबर पे, 60,000 मतलब सुन रहे हैं 60,000। भाई जब भी तशरीफ लाते होंगे तो देखते होंगे ये पैगंबर हैं, ये जनाबे अमीर हैं, ये जनाबे सैयदा हैं, ये हसन हैं,
फरिश्ते के लिए ऐसा नहीं है निजाम, उनके हमारे तरह के न ख्यालात न तसव्वुरात, नूर के मखलूक है। खाने पीने की भूख नहीं, कोई ख्वाहिशात नहीं है, जब आते हैं सबको देख रहे हैं और अकल रखते हैं, ये गलत तसव्वुर हो जाता है कि जानवरों जैसे, ना जानवर जैसे माशाल्लाह नहीं है, मखलूक है सब कुछ। अदारे गिरामी का वहां से देख रहे हैं और सवाल कर रहे हैं किसे, अल्लाह से, या रब्बे मनहू परवरदिगार कौन है ये भाई। जब सबको अलग अलग देखते थे तो पहचानते थे, आज पांच का नो के नूर को इकट्ठा देखा तो जनाबे जिब्राइल को भी पूछना पड़ा, या रब्बे मन हम, परवरदिगार कौन है ये, तो अल्लाह ने तारुफ करवाया किसका, इन पंजतन का, कहा हम फातिमा तो व अबूहा व बालुहा व बनुहा, कहा ये पांच कौन है, का फातिमा है, फातिमा के बाबा है, फातिमा का शौहर है और फातिमा के दोनों बेटे हैं। परवरदिगार पंजतन का तारुफ करवा रहा था तो हबीब से करवा देते, जुमले तो जाना नहीं दीजिएगा, मैं पूरा खून जिगर दे रहा हूं खुदा की कसम, जो तहकीक है किसी किताब में मेरे जुमला नहीं देखा, मेरी अपनी तहकीक है आपके सामने पेश कर रहा हूं। दिल को लगे तो कोई खामोश ना बैठे और दिल को ना लगे तो सारे खामोश बैठे रहिएगा। अल्लाह ने तारुफ करवाया कि हम फातिमा तो व अबूहा व बालुहा व बनुहा, का कौन है, का फातिमा है, फातिमा के बाबा मोहम्मद है, फातिमा भाई परवरदिगार नाम तो लेता पता चलता किसका तारुफ हो रहा, के फातिमा के साथ ना मोहम्मद ना अली ना हसन ना हुसैन, का फातिमा, फातिमा के बाबा, फातिमा का शौहर, शौहर तो नाम भी अली कह देता, और तो मैं मजमे की तवज्जो, अल्लाह ताला कर रहा हूं फातिमा तो व अबूहा व बालुहा व बनुहा, फातिमा है, फातिमा के बाबा, फातिमा का शौहर, फातिमा के बेटे, परवरदिगारा जनाबे सरवर कायनात से तारुफ होता या किसी मर्द से तारुफ होता, क्या तुझे समझ में नहीं आएगा जो जुमला मैं अपनी तहकीक पेश कर रहा हूं, क्या तू नहीं समझ सकता ये अहले बैत का तारुफ है। मुकम्मल नहीं हुआ अभी, कभी किसका तारुफ है, अहले बैत का तारुफ है, अहले बैत का तारुफ, अहले बैत के तारुफ का मरकज फातिमा, अहले बैत के तारुफ का मरकज, अहले बैत के तारुफ का मरकज फातिमा, सेंट्रल पॉइंट फातिमा तू ज़हरा, क्यों, कि जब भी अहले बैत पे इख्तलाफ हो ये अहले बैत में है या नहीं है उसे मरकज पे पलटा देना, अगर फातिमा से महरम हो तो अहले बैत में और अगर महरम ना हो तो अहले बैत से खारिज। दिल को लगे मैं भी दोबारा मुकम्मल कर रहा हूं अपने को, जो भी अभी तक खामोश बैठे थे वो भी खामोश नहीं बैठेंगे। अल्लाह ने कहा देखो मैं अहले बैत का तारुफ करवा रहा हूं, अहले बैत का तारुफ करवा रहा हूं, इसलिए मरकज सैयदा को बनाया। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कहेंगे मैं भी अहले बैत में, ये भी अहले बैत में, वो भी अहले बैत में, वो अहले बैत में कैसे पता चले कि नहीं है या है, दावा तो करेंगे बहुत से झूठा के मैं अहले बैत में, तो कहा बहुत से लोग मेरे हबीब से रिश्ता जोड़ लेंगे। रिश्ता जोड़ने से कोई अहले बैत में नहीं होता जब तक सैयदा से महरम ना हो। जब तक सैयदा से महरम ना हो अहले बैत में नहीं। पहुंच रहे हैं समझ में आया सादात का मकाम क्या है, जो जनाबे सैयदा से महरम हो। नस्ल के अंदर जो भी है यहाँ पे महसूस ना करे कोई भी सादात से मुताल्लिक, कभी भी दिल के अंदर कोई कुदरत ना दीजिएगा सादात के खिलाफ, जाने के नाम सादात का क्या मकाम है कि जनाबे सैयदा से महरम है, जनाबे सैयदा के दुनिया के अंदर है। यहां तक हदीस के अंदर लअन अल्लाह दाखिलन नसब वलअन अल्लाह खारिजन नसब, अगर कोई सैयद
हो और कोई उसे कह के नहीं है तो उस पर लानत हो, और अगर कोई नहीं है बन जाए तो उस पर भी लानत हो। पूछा वाला से, मासूम से पूछा, वाला क्यों लानत हो जो सैयद बन गया? क्या क्योंकि है नहीं और कह रहा है मैं बीबी के महरम हूं। पहुंचेगी नहीं पहुंचेगी? पहुंच रही है। जो नेक है मेरी औलाद का एहतराम करो, जो नेक है अल्लाह की खातिर, कि अल्लाह का नेक बंदा, और जो बुरे हैं मेरी खातिर, नहीं पहुंचा सका। तो बहुत से वहां पलट के कहते थे मासूमीन से मुताल्लिक है, मासूमीन में कौन बुरा है? बात पहुंची कि नहीं पहुंची? ये सादात से मुताल्लिक है, मासूमीन से मुताल्लिक नहीं है। वो ताले वाली जो बुरा जो गुनहगार है उसका मेरी खातिर, का क्यों या रसूलल्लाह? आप क्या, अगर कोई बुरा भी हो तो क्यों एहतराम करे? का मेरा खून है। कभी तो जोश मारेगा, आठ में हम फरमाते हैं का अगर कोई किसी सैयद का इसलिए एहतराम करे कि हमारी नस्ल से है तो उस सैयद का नहीं, लेकिन वो एहतराम करने वाला रोज़े क़यामत जन्नत में ऐसे हमारे साथ जाएगा जैसे दो उंगलियां साथ साथ, जैसे दो उंगलियां साथ रहती है। का मौला क्यों? का उसने हमारी निस्बत का एहतराम किया। बात पहुंची कि नहीं पहुंची? का उसने सैयद का एहतराम नहीं किया, हमारी निस्बत का एहतराम किया। हमारे निस्बत का काम किया जाने का, मैं और तफसील में नहीं जाना था, मैं भी पढ़ना चाह रहा हूँ। अभी तो मैंने बात मुकम्मल ही नहीं की, अहले वैसे बता ये आले मोहम्मद का मकाम क्या? अभी आइएगा जरा आयत को पेश कर रहा हूँ। इन्नमा युरीदुल्लाह, अल्लाह का बस ये इरादा है जिसके इरादे का नतीजा कुल कायनात। अगर देहनों में ना हो तो सूरह यासीन की आयत की तिलावत कर रहा हूँ। इन्नमा अमरुहु इदा अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन फयकून। वो अल्लाह कहता है कि उसका अमर यह है कि जब वो इरादा करता है चीज़ों से कहता है हो जाओ और चीज़ें हो जाती हैं। किताब तौहीद शिफ़ा तो भी जैसा तर्जुमा मैंने किया, छठे माम से पूछा किसी ने कम वाला वाकन क्या ऐसा ही है कि अल्लाह इरादा करता है कहता है कुन फयकून और चीज़ें हो जाती हैं? वो कहता है हो जाओ चीज़ें हो। मौला ने कहा नहीं, ये भी तुम्हारे समझाने के लिए, ये भी तुम्हारे समझाने के लिए। अगर वो कहे कि हो जा तो फिर इरादा कैसा? भाई कुछ लोग तो पहुंच गए। अगर वो कहे कौन हो जा तो फिर इरादा कैसा? नहीं पहुंचा सका। वो जो लोग नहीं पहुंचे पहुंच जाए, आइएगा मेरे साथ आइएगा। मैंने इरादा किया मजलिस पढ़ने का, मजलिस के इरादे से लेके मजलिस के पढ़ने तक कई मरहले हैं। इरादा किया, तैयारी की, सफर किया, पहुंचा और अब बोल रहा हूं, मजलिस पढ़ रहा हूं, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। पांच मरहले तो मैंने गिनवा दिए, इरादे से लेके अमल तक पांच मरहले कम से कम है, कुछ में तो और भी ज्यादा। अल्लाह के इरादे के अंदर कोई अमल नहीं है, बस इरादा है। कहता नहीं है कि हो जा चीज होती है, मौलाना ने फरमाया बस वो इरादा करता चीजें हो जाती है। उसका इरादा ये है इन्नमा युरीदुल्लाह। अब मैं आयत तफसीर को तफसीर पेश करना चाह रहा था। जिसका इरादा ऐसा हो कि वो इरादा करे चीज़ों को, वो कहता है मेरा इरादा और कुछ नहीं बस ये है। बड़ी जिम्मेदारी से तर्जुमा कर रहा हूं। इन्नमा युरीदुल्लाह, अल्लाह ये कहते थे ना युरीदुल्लाह लियुज़हिबा'न कुम रिज़्ज़ाहल बैत, तब भी बहुत बड़ी बात थी, लेकिन वो कह रहा है इन्नमा कलिमा हस्र, ये ताकीद के लिए आता है, ये कलिमा हस्र है हस्र के लिए आता है, ताकीद के लिए आता है, verily indeed ताकीद के लिए, for emphasis। अल्लाह सुब्हान अल्लाह कहता है इन्नमा युरीदुल्लाह, बेशक के अल्लाह का बस ये इरादा है जिसके इरादे का नतीजा कुल कायनात है। वो कहते हैं कोई इरादा ऐसा नहीं जैसा ये इरादा है। पता नहीं कैसी हस्तियां हैं कि अल्लाह भी अपने इरादे को इन्हीं से महसूस कर रहा है। मैं अगर मैं समझा पाया, मैं कहता हूँ आज की मजलिस हो गई, अगर ये मैं जुमला पहुंचा पाया। का इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा'न कुम, गौर से सुनिएगा, अल्लाह कहता है ए अहले बैत, अल्लाह का तो बस ये इरादा है कि आपसे रिज्स को दूर रखे। बहुत बड़े मुफस्सिर कुरान 90 बरस ज्यादा के हो गए, 100 जिल्दों में तफसीर कुरान लिख रहे हैं,
तस्नीम के नाम से, आगा जवादी आमली, शेख अब्दुल्ला जवादी आमली, 100 जिल्दों में तफसीर, 700-800 सफ़े की जिल्द, अभी 40 जिल्दें मुकम्मल हुई हैं, उनकी मैं तफसीर से इक्तबास पेश कर रहा हूँ जो आयत तफसीर पे किताब लिखी है, सुनेंगे। वो कहते हैं अल्लाह बहुत बड़ा जुमला कह रहा है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबअन्कुम रिज़्स, खास सारे बैत में की तवज्जो का अल्लाह ये फरमा रहा है, ऐ अहले बैत अल्लाह का इरादा ये है कि रिज़्क को आपसे दूर रखे, रिज़्क को आपसे दूर रखे। मैं दोबारा लफ्ज़ रिज़्क का तर्जुमा ही नहीं कर रहा हूँ, आपने गौर ही नहीं किया, रे जीम सीन तीन हरूफ पे मुश्तमिल है रिज़्क, आपको रिक्स से दूर रखे, रिक्स को आपसे दूर रखे, नहीं पहुंचा भाई मन में की तवज्जो हो, सारे मन में की तवज्जो हो, अगर माज़ अल्लाह अल्लाह ये कहता ना कि ए अहले बैत अल्लाह का इरादा ये है कि आपको रिज़्क से दूर रखे, तो मफ़हूम ये निकलता कि अहले बैत माज़ अल्लाह कोशिश करते रिज़्क के पास जाने, लेकिन अल्लाह दूर रखता, लेकिन अल्लाह ने ये फरमाया नहीं है, अल्लाह कहता ए अहले बैत, पहुंच गई है बात, अल्लाह फरमाता ये है कि ए अहले बैत अल्लाह का इरादा ये है कि रिज़्क को आपसे दूर रखे, यानी रिज़्क आने की कोशिश करेगा मैं दूर रखूंगा, मैं दूर रखूंगा। अब जो अहले बैत के पास ना आए वो खुद बता रहा है मैं नहीं आ रहा, अल्लाह ने रोका, रिज़्क को दूर रखूंगा। अरे जिसे अल्लाह ने दूर रखा है उसे मैं और आप कैसे पास ला सकते हैं? दूर रखा हुआ हो उसे दूर ही रहने दीजिए। अल्लाह सुभान व तआला कह रहा है अहले बैत में हर तरह के रिज़्क को आपसे मैं भी पढ़ना चाह रहा हूँ। ये यकीन मानिए कि मेरी कई मजालिस का मौजू है तो मैं खुलासा कर रहा हूँ। मौला ने फरमाया कि अज़मत आले मोहम्मद को समझो, तो मैंने कुरान से पेश किया मौला के लिए दलील, मौला के खुतबे की तशरीह पेश करूंगा, कुरान से पेश करूंगा। तो अब अल्लाह कह रहा है कि अहले बैत अल्लाह का इरादा यह है कि हर तरह के रिज़्क को आपसे दूर रखे। आइए जरा कुरान में 10 मकामात पे लफ्ज रिज़्क आया, कुछ लोग तो घबरा गए, और सुननी पड़ेगी, मैं सारी आयात नहीं पढ़ता, चंद आयात पढ़ देता हूँ, जहां तक आप में ताकत रही मैं वहां तक पढ़ूंगा। انما الخمر والميسر والازلام والانصاب رجس من عمل الشيطان رجس من عمل الشيطان اللہ کہہ رہا ہے بیشتر کہ جوا شراب ازلام انصاب رجس ہے شیطان کے کام اللہ نے رجس کو دور رکھا توجہ پاکستان کے لاہور کا ڈاکٹر ذہن میں آ گیا ہوگا میں نے نام نہیں لیا جو پہنچ گئے وہ انہیں بتا دے جو نہیں پہنچے پہنچ گئے तो भाई एक डॉक्टर ने एक मरतबा नस्बत दी थी जनाब अमीर अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक कि जो आयत आई है जनाब अमीर माशाल्लाह मैं नहीं वो पढ़ना नहीं चाहता, तो उसने एक जुमला कहा था जनाब अमीर से, आयत कह रही है अल्लाह कह रहा है कि हर तरह के मैं रिज़्क को दूर रखूंगा, अब अगर कभी कोई अहले बैत की तरफ किसी इस तरह की चीजों की नस्बत दे जिसे अल्लाह ने रिज़्क कहा तो समझ ले वो PhD नहीं है, वो फिरा हुआ दिमाग है। मैं जानता हूँ यहाँ पे बहुत से हमारे हिंदुस्तानी भाई भी बैठे हैं, वो पाकिस्तान के मसाइल को नहीं समझ पाएंगे, जिन जिन चीजों से आप बचे हुए बचे ही रहे, अच्छा
और हमारे यहाँ बहरहाल वहाबियत और तकफीरी बहुत ज्यादा आ गई है, तो अब वो कोई ना कोई अहले बैत मुसलमान के खिलाफ जबान दराजी करते रहते हैं। जवाब देना हमारा फर्ज है, क्योंकि अहले बैत के मानने वाले तो अपना काम करते रहेंगे, पता नहीं बात पहुंच रही नहीं पहुंच रही। और कुरान बड़े वाज़ेह अल्फाज में कह रहा है कि अल्लाह कह रहा है कि हर वो चीज जो रिक्शा अल्लाह ने अहले बैत से दूर रखी। अगली आयत सुन लीजिए, जिसमें मैं बहुत गहरा नुक्ता पेश करूंगा, और यकीन मानिए कि ये अगर दिल को लगे तो मेरा आज आपके लिए आज का इस मजलिस का तबरुक मेरी तरफ से यही जुमला, मेरी तरफ से आज की मजलिस का तबरुक जुमला, फजतनबू रिज्सम मिनल औसान, रिज्सम मिनल औसान फजतनबू कौल ज़ूर। अल्लाह कहते हैं दो चीजों से इज्तनाब करो ये रिज्स है, दो चीजों से इज्तनाब करो ये रिज्स है। फजतनबू रिज्सम मिनल औसान, वस्म की जमा औसान बुत परस्ती। तवज्जो, अल्लाह कहते हैं बुत परस्ती से इज्तनाब करो ये रिज्स है। वजतनबू कौल ज़ूर, ज़ूर कोई से जबरदस्ती बात के मनवाने से, जबरदस्ती बात के मनवाने से इज्तनाब करो। और मुसलमानों जबरदस्ती बात के मनवाने से इज्तनाब करो, ये रिज्स है। बात पहुंच रही है, कुछ अफराद जब तक मैं पूरे स्पेलिंग करके ना बता दो तब तक दाद नहीं देंगे। मैं मेरी आदत है इशारों के नाय के अंदर तीन मजारे छोड़ के पढ़ चुका हूँ, छठी मजलिस है तो अल्लाह की रामी मैं पेश कर रहा हूँ। तो बहुत से जबरदस्ती बात मनवाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह कहते हैं जबरदस्ती बात ना मनवाना, ये रिच्स है। ये छोड़ दो, वो छोड़ दो, अदादारी ना करो तो बरुक ना कहो। ये जो जबरदस्ती करे, कुरान कह रहे जोर कोई रिच्स है, न जाने किस रिच के मानने वाले सारे सहाबा है रज़ियल्लाहु अन्हुम, ऐसा है या नहीं? वो कहते सारे सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अल्लाह उनसे राजी सिवाय एक के, वो एक है करम अल्लाह वजहहु, कुछ लोग तो पहुंच गए। वो ये कहते हैं एक अली के भी तालिब ऐसे जो रज़ियल्लाहु अन्हु नहीं है, वो है करम अल्लाह वजहहु, कुछ लोग पहुंच गए। मैं देख रहा हूँ बहुत से लोग पहुंच गए। अब वो कहते हैं कि सारे हैं सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु अल्लाह उनसे राजी हो सिवाय अली के। वो कहते हैं अली है करम अल्लाह वजहहु, अल्लाह ने उनके चेहरे पे करम किया। चलो भाई तुम ही कह दो, बता दो कौन सा करम किया है। वो कहते हैं सारे सहाबा ऐलान रिसाला से पहले, पैगंबर के ऐलान रिसाला से पहले सारे सहाबा बुतों की पूजा करते थे सिवाय अली इब्न अबी तालिब के। वो ये कहते हैं कि अली की पेशानी कभी बुतों के सामने नहीं झुकी। पेशानी कभी बुतों के सामने नहीं झुकी, तो फैसला हो गया ना, अल्लाह ने हर तरह का रिश्ते अहले बैत से दूर रखा। अब अगर किसी पे इख्तलाफ हो कि ये अहले बैत में है या नहीं है, उसका सबका देख लो। कोई भी हो, अगर कभी
اختلاف ہو یہ اہل بیت میں ہے یا نہیں ہے. سابقہ دیکھ لیجیے, اللہ بڑے واضح الفاظ میں کہہ رہا ہے. ٹائم تو ختم ہو گیا, چلیں گے, موضوع مکمل کرنا چاہ رہا ہوں میں. اب اللہ بڑے واضح الفاظ میں کہہ رہا ہے, بے شک کہ اللہ نے ہر طرح کے رزق کو اہل بیت سے دور رکھا, اللہ نے ہر طرح کا رزق دور رکھا. وہاں جناب جبرائیل نے سوال کیا, یا رب من ہم؟ اللہ نے تعارف کروا دیا, ہم فاطمہ تم ابو ہما کے ہما بنوا, بھولا نہیں ہوں, موضوع یاد ہے. ایسے ہی جناب جبرائیل نے سنا کہ اچھا کہا, ہاں انما یرید اللہ, اللہ نے آئے جناب جبرائیل کو دیکھا, جا جبرائیل جا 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 کے میرے حبیب کو آیت دے دے. جیسے جناب جبرائیل چلے تو ایک سوال کیا, اچھا اذن لی ان اکون معہم سادسا, کیا پروردگار تو اجازت دیتا ہے میں پانچ کا چھٹا بن جاؤں؟ جب تک میں نتیجہ نہ دوں کوئی نتیجے پہ نہ پہنچے. مجھے پتا ہے نا مجمع کا, کیونکہ ہم سب کا باب مدینہ تو علم جو ایک ہے, تو بہت سے لوگ پہلے پہلے نتیجے پہ پہنچنے لگتے ہیں. جب تک میں نتیجہ نہ دوں کوئی نتیجے پہ نہ جائے. تو وہاں سے جناب جبرائیل نے کہا, اجازت لی ان اکون معہم سادسا, پروردگار کیا تو اجازت دیتا ہے میں ان کا چھٹا بن جاؤں؟ کہا قد دن تو لگ, میں نے اجازت دی, چلے جا جناب جبرائیل. وہاں سے آئے, آ کے دیکھا پانچ چھ پیغمبر سے کہا, قد اذن لی, پروردگار نے مجھے اجازت دے دی ہے, اجازت لی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ کیا آپ اجازت دیتے ہیں؟ اے جناب جبرائیل, جب وہاں اجازت مل گئی تھی, یہ دوبارہ اجازت کس لیے؟ کہ میں مسلمانوں کو ادب سکھا رہا ہوں. سوائے جناب خدیجہ کی توجہ, رضی اللہ عنہ نے جملہ کہا, اتاذن لی یا رسول خدا, اجازت ہے کہ میں بھی چادر تلے آ جاؤں؟ شیعہ سننے کتابوں میں ہے پیغمبر اسلام نے فرمایا, انت علی الخیر, آپ خیر پہ ہیں ان میں نہیں. جو میں کہا کہ
تمشي على الخير آپ خیر پہ ہیں لیکن یہ اہل بیت ان میں نہیں ہیں آپ وہیں پہ رہیے جہاں پہ ہیں انتی علی الخیر کہہ دیا آپ خیر پہ توجہ انتی علی الخیر آپ خیر پہ ہیں میں اپنے الفاظ میں پیش کروں پیغمبر کیا فرما رہے ہیں آپ رضی اللہ عنہا ہیں یا علیہ السلام ہیں رضی اللہ عنہا رضی اللہ عنہ اور ہے علیہ السلام اور سرور کائنات نبی ان باریکیوں سے کہا انتی علی الخیر آپ خیر پہ ہیں لیکن اہل بیت میں نہیں میں یہاں روک کے جملہ کہنا چاہ رہا تھا میدان تو بہت ہو چکا ہے آخری جملہ سن لیجیے یہ بھی میری بڑی سی محنت ہے دل کو لگے تو ضرور بولیے گا کہ سرور کائنات کہہ رہے ہیں انتی علی الخیر آپ خیر پہ ہیں رضی اللہ عنہ ہیں علیہ السلام میں نہیں ایک فرق بتا دو رضی اللہ عنہ میں اور علیہ السلام میں رضی اللہ عنہ وہ ہیں کہ جو آیتوں کا انتظار کرتے ہیں آیت آئے تو ہم عمل کریں آیت آئے اقیم الصلاۃ تو نماز پڑھیں آیت آئے وآتوا الزکاۃ تو زکات دی یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا تو ایک مرتبہ تقویٰ اختیار کیا آیت آئے کتب علیکم الصیام تو پہ روزے لکھ دیے گا روزے رکھے آیت آئے حج پہ جائیے انہوں نے حج کیا رضی اللہ عنہ وہ ہیں جو آیتوں کے انتظار میں رہتے ہیں آیتیں آئیں ہم عمل کریں علیہ السلام وہ ہیں جن کی آیتیں انتظار میں ہیں نہیں مجمع کی توجہ ہو میں نہیں پہنچا میرا مجمع مجھے سارے مجمع کی توجہ چاہیے عزیزان گرامی رضی اللہ عنہ وہ ہیں جو آیتوں کے انتظار میں رہتے ہیں آیت آئے ہم نماز پڑھیں آیت آئے ہم جہاد پہ جائیں لیکن آیتیں جن کا انتظار کریں وہ ہیں علیہ السلام جن کی آیتیں انتظار میں رہتی ہیں یہ بستر رسالت پہ سوئے تو آیت ہو یہ راہ خدا میں روٹیاں دے آیت ہو یہ رکوع میں انگوٹھی دے آیت ہو یہ خیبر کا در اٹھائے آیت ہو یہ خندق میں جہاد پہ جا آیت ہو رضی اللہ عنہ میں اور علیہ السلام میں بڑا فرق ہے اگر آپ نہ روکتے تو آج عجیب و غریب کیفیت طاری ہو رہی تھی میں نے پہلے بھی کہا تھا جب میں فضائل کے کچھ جملے پیش کر رہا ہوں تو میں یہاں نہیں ہوتا میں نجف میں ہوتا ہوں اللہ گرامی یہ باریکیاں دیکھتے چلے جائیے گا رضی اللہ عنہ اور علیہ السلام اور باریکیاں واضح ہیں آل محمد کون خود فرماتے ہیں امت میں کسی کا ہم سے مقایسہ نہیں کیا جا سکتا کل میں آل محمد کے کچھ اور جملوں کو پیش کروں گا وقت تو ایک گھنٹے سے زیادہ ہو گیا میں نے بڑی کوشش کی کہ وقت کے اندر تمام کروں لیکن آپ کی محبت عقیدتیں مجھ سے پڑھوا رہی تھیں اور میں پڑھتا جا رہا تھا کہ بعض اوقات جب میں پڑھ رہا ہوتا ہوں تو خود اپنے آپ کو معراج میں محسوس کرتا آل محمد کے فضائل کے کچھ ایسے معراج ہے جو انسان کو یہاں سے کہاں لے جاتے ہیں اذان گرامی کچھ ایسی ہستیاں ہیں کہ جن کے فضائل سنتے میں انسان کو عظمت کا احساس ہوتا ہے میں اس انداز سے کیوں پڑھ رہا ہوں یہ اتنا کیوں خون جگر دے رہا ہوں آپ جانتے بھی میری اس سے طبیعت نہیں ہے ابھی کتنی مجالس پڑھ کے تاکہ آپ کو احساس ہو آپ کے بچوں کو احساس ہو کہ ہم کس دین کے ماننے والے ہیں اس دین کی عظمت کا احساس ہو آپ کو عمل کے اندر سرور محسوس ہو آپ کو احساس ہو ہم کس دین کے ماننے والے ہیں ہمیں افتخار ہے ہم اس دین کے ماننے والے ہیں مجھے کوئی ساتھ کہہ رہے تھے کہ بھی جب آپ بول رہے ہوتے تو لگتا ہے کہ آپ خود سب سے زیادہ انجوائے کر رہے ہیں اپنی مجلس کو بہت زیادہ کنوینس نظر آتے ہیں اور واقعی ایسا ہے جو میں کہہ رہا ہوتا ہوں اس پہ میرا پورا اعتقاد ہے ایمان کے ساتھ پڑھتا ہوں ایسا نہ ہو کہ وہ کردار کچھ کہہ رہا ہو عمل کچھ کہہ رہا ہو ایمان کچھ کہہ رہا ہو جو ہے
मैं जानता हूँ कि आपकी वीकडे शुरू हो चुकी है, छठी मजलिस हो गई, चार मजालिस हो बाकी। ये पूरी दुनिया के अंदर आपके बच्चे खुद एहसास करें, परवरदिगारा तेरा लाख लाख करम है इस मकतब के बारे में। आपको एहसास ही नहीं है किस मकतब में पैदा हुआ। वो अफराद जो दर बदर की ठोकरें खा के पहुंचे हैं ना, उनसे पूछे फिर आपको एहसास हो। जो लोग ठोकरे खा खा के पहुंचे, कहाँ कहाँ गए, किस किस को माना, फिर आखिर में पता चला आले मोहम्मद कौन है। उनसे पूछे कि जो आए हैं इस दर पे, जो पैदा हो गए, उनके मतलब एहसास ही नहीं होता, क्योंकि वो तो यही समझते हैं कि बस अजमत आले मोहम्मद की हमें घुट्टी में मिल गई है। ये अल्लाह का एहसान है, उसने उन घरों में पैदा किया कि जहाँ पे मोहम्मद आले मोहम्मद के मानने वाले थे। अपने माँ बाप को दुआएं दीजिए जो उंगली पकड़ के फर्श अज़ा पे लेके आए, उन माओं पे रहमतें नाजिल हों जिन्होंने बच्चों को नारा हिजरी लगाना सिखाया, उन माओं को खुदा सलामत रखे जो अपने बच्चों को या अली कहना सिखाती है। फ़ज़ाने गिरामी, कहने की जरूरत नहीं होती, बच्चा खुद ब खुद देखते हुए अपनाता है। जैसा आप चाहते हैं बच्चा बन जाए, वैसा खुद किरदार अपना लीजिए, बच्चा वैसा खुद ब खुद बन जाए। फ़ज़ाने गिरामी, जुमला पेश कर रहा हूँ, जनाबे उम्मे उम्मुल बनीन से मुतालिक मिलता है कि जनाब अब्बास को जब आगोश में लेती हैं तो बचपन से उनको ऐसे ऐसे जुमले कहते हैं, अब्बास कभी भाई ना कहना, हसन हुसैन को भाई ना कहना। तो जनाब अब्बास ने सवाल किया कि अम्मा क्या मैं इनका भाई नहीं हूँ, कब बेशक आप इनके भाई, कभी मैं भाई क्यों ना कहूँ, क्यों ना कहूँ या आखा। कहा क्योंकि वो फातिमा के बेटे, आप मेरे बेटे, मैं फातिमा की कनीज हूँ। का फिर अम्मा कैसे बुलाऊँ, अगर बुलाना हो तो कहना हमेशा कहना या सैयदी व मौला, है मेरे आका है मेरे मौला। आका और मौला कह के बुलाना, नाम लेना, भाई ना कहना। रिवायत के अल्फाज है, पूरी जिंदगी हजरत अब्बास ने इमाम हसन हुसैन अलैहिस्सलाम को भाई नहीं कहा, आका और मौला कह के बुलाया। आखिरी लहजात में जिंदगी में पहली मरतबा कहा, और उस वक्त जुमला कहा, कहा कि मौला मेरी माँ से कहिएगा मैंने माँ की ना फरमानी नहीं की। मेरी माँ ने कहा था कभी भाई ना कहे। कुरान में आयत है कि माँ बाप की इताअत करो, लेकिन कभी भी अल्लाह के और इमाम या नबी के हुक्म से टकरा जाए फला तो तहमतो, इताअत ना करना। कहा यहाँ पे माँ ने कहा कि ना बुलाना भाई, लेकिन इमाम वक्त ने कहा मुझे भाई कहो, मेरी माँ से बता दीजिएगा मैं इतना फरमानी नहीं करूँ। दूसरा जुमला कहा, कहा मौला मुझे मेरी माँ ने बताया था, मैं जब इस दुनिया में आया मैंने सबसे पहले आपकी ज्यारत की थी। मौला मैं चाहता हूँ जब मैं दुनिया से जाऊँ तो मैं आपकी ज्यारत करके जाऊँ, लेकिन मौला मेरी एक आंख में तीर लगा और दूसरी आंख में खून भरा। मौला आप अपनी अबा के दामन से मेरी उल्टी आंख से खून साफ कर दे ताकि मैं आपकी ज्यारत कर लूं। जब मौला हुसैन ने अबा का दामन, मेरे देखिएगा, मौला हुसैन ने जब अबा का दामन हाथ में लिया ना और जनाब अब्बास की आंख पे रखा खून साफ करने के लिए, तो मौला ने एक जुमला कहा जनाब अब्बास ने, कहा मौला मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं कभी जहमत ना देता खून साफ करने की अगर मेरे हाथ सलामत हो। मेरे हाथ नहीं थे इसलिए मैंने जहमत दी। बहुत बड़े एक हमारे आलिम गुजरे हैं, मरजा गुजरे, सहने इमाम हुसैन में नमाज पढ़ाते थे, हजरत शेख यहिया यसरबी, शेख यहिया यसरबी के नाम से। मजलिस में बैठे थे, एक जाकिर ने हरम में मजलिस पढ़ते पढ़ते जुमला कह दिया कि जनाब अब्बास की दाहिनी आंख में तीर लग गया था। रिवायत में है कि जब दोनों बाजू कलम हुए तो सारे अशकिया करीब आके तीर चलाने लगे, पूरे सीने में तीर थे, अचानक एक मरतबा किसी ने तीर मारा उनकी आंख में तीर। ये रिवायत पढ़ी तो आगा शेख यहिया यसरबी रोते रोते बेहोश हो गए। नमाज पढ़ा, बुजुर्ग थे, बर्दाश्त नहीं कर सके इतना सख्त जुमला, जमीन पे बेहोश होकर गिर गए। जब होश में आए ना, कदरा जाकिर को बुला, जाकिर को बुलाया, कहा आइंदा ये जुमला ना पढ़ना, बड़ा सख्त जुमला, मैं आज बेहोश हो गया, अगर कोई कमजोर दिल का होगा मर सकता। कहा आइंदा ये जुमला ना पढ़ना जनाब अब्बास के तहत, मैंने तो तमहीन देना बांध दी, इसलिए आपको एहसास नहीं कितना सख्त जुमला है कि जनाब अब्बास की दाहिनी आंख में तीर लगा। ना पढ़ना, और फिर पता नहीं रिवायत सही है लईफ है कि जुमला कहाँ चले गए। खुद ही कहते हैं मैं हरम हजरत अब्बास में गया, इमाम हुसैन के हरम से जनाब अब्बास के हरम में गया,
जरी पे दोनों हाथ रखे बहुत रोएगा, मौला मुझे पता नहीं आपको तीर लगा था नहीं लगा था, लेकिन मुझे माफ कर दीजिएगा, मैंने आपके जाकिर को रोक दिया पढ़ने से, मौला मुझे माफ कर दे। कहा मैंने और मैं घर चला गया। इसे भी कहते मैं घर गया, रात को जब सोया तो मैंने ख्वाब में हजरत अब्बास को देखा। मौला अब्बास ने मुझसे कहा है शेख तूने क्यों रोका मेरे जाकिर को मसाया करने से। कहा मौला मुझे पता नहीं था कि आपको तीर लगा या नहीं लगा। कहा मेरे रोने वालों से कहना अब्बास ने कहा है, मेरी दाईं आंख में तीर लगा था। कहा मेरे रोने वालों से पूछना अगर किसी की दाईं आंख में तीर लग जाए तो वो हाथ से तीर निकालेगा, और अगर किसी के हाथ ना हो, अगर किसी के हाथ ना हो तो कैसे तीर निकालेगा, अगर देख सके तो मेरे तक देखिएगा। शेख यही ऐसे भी रोते रोते पूछ लगे का मौला तीर लगा था। का हाँ तीर लगा। का मौला कैसे निकाला। का मैंने सर को बहुत झटका तीर नहीं निकला। का फिर मैं घोड़े पे सवार था, मैंने अपना सर झुकाया दोनों घुटनों से तीर को पकड़ा, और एक मरतबा घुटनों से तीर को खींचा, जब तीर निकला तो मुझे तकलीफ महसूस हुई। मैंने पहली मरतबा का मौला मेरी मदद को आई है मेरी आंखों में दर्द। तो मैंने मदद के लिए बुलाया है जाने के नाम। यहां मैं रोक के जुमले को पेश करना चाहता हूं। जब एक मर्तबा जनाबे सैयद सज्जाद मदीने पहुंचे तो आवाज दी का बशीर, बशीर ने जज़लम से कहा जा जाके मस्जिद नबवी में ऐलान कर दे कुतलल हुसैन व करबला, हुसैन करबला में मारे गए। अगर देख सके तो देखिएगा, नहीं तो आंखें बंद करके तसव्वुर कीजिएगा। मैं साहब तमाम नहीं कर सकता। यहाँ बशीर मिंबर रिसालत पे आए, खड़े होने के बाद कहा जिस नबी की वजह से मदीना कहा था, मुसलमानों ने उसी नबी के नवासे को मार दिया। कहा भी यसरब है मदीना नहीं रहा। कहा मुसलमानों, मुसलमानों ही ने नबी के नवासे को मार दिया। बस ये जुमला सुनना था कुतलल हुसैन बे करबला। मस्जिद के साथ वाला घर जनाबे अमीर का है, वहां जनाबे उम्मुल बनीन मुकीम थी। जनाबे उम्मुल बनीन की आंखों में सफेद मोतिया उतर आया था, बीबी उस वक्त देख नहीं पाती थी। फौरन आवाज दी अपने पोते को, फजल जरा मुझे मस्जिद नबवी ले चल। बीबी ने सर पे बुरका लिया, हाथ में असा लिया, अपने पोते के कंधे पे हाथ रखा, मस्जिद में आई और आने के बाद कहा बशीर ये कौन सा हुसैन मारा गया। बशीर को नहीं पता ये बीबी कौन। कहा बशीर नवा बीबी नवासा रसूल हुसैन मारा गया, अली का लाल हुसैन मारा गया, सहरा के दिल का चैन हुसैन मारा गया। जनाबे उम्मुल बनीन के आंसू बहने लगे। कहा बशीर मैं कैसे मान लूं अब्बास के होते हुए हुसैन मारा गया। बशीर ने कहा कि नहीं बीबी आपने गलत सुना, पहले अब्बास मारे गए थे बाद में हुसैन मारे गए। बीबी ने कहा बशीर मैं कैसे मान लूं अली का शेर बेटा अब्बास जंग ना कर सका। बशीर ने कहा नहीं बीबी जब अब्बास के सर में गुर्ज लगा अब्बास घोड़े की सींग पे संभल नहीं सके, वो घोड़े की सींग से जमीन पे आ गए। जनाबे उम्मुल बनीन ने अब रो के सर उठा के जुमला कहा बशीर तू अब्बास को जानता नहीं हो। बशीर मैं अब्बास की माँ हूं। बशीर अब्बास मुमकिन ही नहीं है कि गुर्ज का वार ना रोक सके। बशीर अब्बास दो उंगलियों से गुर्ज को जमीन पे फेंकता था। कहा बशीर मैं नहीं मान सकती अब्बास गुर्ज का वार न रोक सका। बशीर ने जवाब दिया कहा नहीं बीबी जब अब्बास के सर में गुर्ज लगा अब्बास के बाजू नहीं थे। जैसे जनाब उम्मुल बनीन ने सुना ना बाजू नहीं थे, बीबी के हाथ से असा गिर गया। बीबी जमीन पे बैठी रोने लगी वाह अब्बास वाह अब्बास मातम कर रही। अब बशीर से रहा ना गया। क्या बीबी क्या बात है आपसे अब्बास की शहादत बर्दाश्त नहीं हो रही। जनाबे उम्मुल बनीन ने कहा क्या बशीर तूने मेरा कलेजा छलनी कर दिया। तू कहता है कि जब अब्बास घोड़े की जीन से जमीन पे गिरा अब्बास के बाजू नहीं थे। बशीर जब कोई शहसवार गिरता है वो हाथों का सहारा लेता है। बशीर जब मेरे बेटे के बाजू नहीं थे मैं सोच सोच के रो रही हूँ। मेरे बेटे का चेहरा पहले जमीन पे लगा था या सीना जमीन पे लगा था। मैंने बहुत पढ़ दिया भाई, मसाहब यहाँ पे खत्म नहीं हो रहे, मुझे माफ कर दीजिएगा। दो जुमले मसाहब के आखिरी पेश कर रहा। एक मरतबा जनाबे उम्मुल बनीन ने आवाज दी ए फजल जरा कुछ देर के लिए मुझे जन्नतुल बकी ले जा। बीबी जन्नतुल बकी आई, मेरे तक देखिएगा, एक कब्र की पांची में बैठी
और रो के कहने लगी, बीबी मेरे अब्बास को माफ कर दीजिए, बीबी मेरे अब्बास ने बेवफाई नहीं की थी, बीबी पहले मेरा अब्बास मारा गया था, बाद में आपका हुसैन मारा गया, लेकिन बीबी मैं माफी इसलिए मांगने आई हूँ आपकी बेटियों का पर्दा नहीं बचा। अदरों को मेरा आखिरी जुमला सुन लीजिए, जनाबे उम्मुल बनीन ने अपने हाथों से जन्नतुल बकी में चार कब्रें बनाई, बीबी के चार बेटे थे, चारों करबला में मारे गए थे, चारों बेटों के नाम से के कब्र बनाए, कहा ये मेरे अब्बास की कब्र है, फिर फरमाए जाफर की, अब्दुल्ला की, उस्मान, सबकी कब्रें बनाए, फिर जुमला कहा कह मेरे शेरों मैं तुम पे नहीं रोऊंगी क्योंकि तुम्हारी माँ जिंदा है। बीबी अपने हाथ से फिर एक पांचवी कब्र बनाती, कहती ये मेरे मौला हुसैन की कब्र है, कहती मौला मैं आप पे क्रिया करूंगी क्योंकि आपकी माँ नहीं है। बीबी कहती ओ करबला से आने वाला मुझे इतना बता दो क्या अभी भी फरात पे बह रहे हैं या कब्रों पे पानी डाल दिया गया। अला लअनतुल्लाह अलल कौम अज़ालिमीन वसयअलमु अल्लज़ीना ज़लमु वयमुन क़ल्बिन यनक़लबून। हाथों को कलम कीजिएगा, बाबुल हवाइज का बस एक वास्ता, अपनी अपनी हाजात तलब कर लीजिएगा, आंखों में जब आंसू हो तो दुआ रद्द नहीं होती। परवरदिगारा जब जनाबे अब्बास पानी लेने जा रहे थे, अलम हाथ में था, एक छोटी सी बच्ची सारे बच्चों को हाथों में कूजे देके खेमों से बाहर ले रहा है, कहा बच्चों ये कूजे हाथ में ले लो, वो देखो वो जो अलम जा रहा है ना वो मेरे चचा अब्बास, अभी मेरे चचा पानी लाएंगे मैं अपने हाथों से सबको सैराब करूंगी। इतने में अलम नशेब में उतरा, का ये मेरे चचा पानी भर रहे हैं, अलम वापस चला, बीबी ने कहा ये मेरे चचा वापस आ रहे हैं, अचानक देखा बीबी ने अलम लड़खड़ा रहा है, बीबी ने फौरन कहा बच्चों कूजे जमीन पे रख दो मैं दुआ करूंगी तुम आमीन कहना। एक मरतबा बीबी ने छोटे छोटे हाथ उठा के कहा परवरदिगारा मेरे चचा की खैर हो। परवरदिगारा जनाबे सकीना का वास्ता, जनाबे मुहैया का वास्ता, जनाबे अब्बास की अजमतों का वास्ता, किसी की दुआ को रद्द न फरमा। परवरदिगार तमाम मोमिनों की तमाम दुआएं मुस्तजाब फरमा। परवरदिगार बाबुल हवाइज के सदके में सबकी हाजात कबूल फरमा। जो बे औलाद है उन्हें औलाद इनायत फरमा। मकरूज़ों के कर्ज़े अदा फरमा। परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमा। हज व ज़ियारात की तमन्ना रखने वालों को हज व ज़ियारात नसीब फरमा। जो ज़ियारात पर जा रहे हैं उनको परवरदिगार खैर व आफ़ियत से ज़ियारात तक पहुँचा। इस इमाम को तरक्की इनायत फरमा। परवरदिगार खिदमत करने वालों के तौफीकात में इजाफा फरमा। जो हाथ बुलंद है किसी को रद्द न फरमा। हमारे मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा। साहिबुल ज़मान का ज़हूर देखना नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिहक़ मुहम्मदिन व आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मक़सूमीन।